पैसा ही पैसा हो गया। यार सतेंद्र भाई मैं तो आ गया भाई डायमंड क्लेम करके। चलो हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। भाई अब चलते हैं स्पिन मारने के लिए। तो क्या लगता है गाइस अब क्या होगा? तो 90 का स्पिन मारते हुए और बाय लक सतेंद्र भाई मेरे को मिल चुकी है। एकदम मस्त लग रही है। ओह माय गॉड, एक नंबर।